बात है। अगर ये बाइक 2 सिलेंडर में अगर होती ना भाई, तबाही थी ये बाइक। चेक मारो गाइस। So alright ladies and gentlemen, सेटअप हो चुका है पूरा एकदम तबाही वाला। सामने लग चुका है अपना छोटा सा GoPro जो कि अपने भी वीडियो वगैरह लेगा, और अपना GoPro एंगल सेट हो चुका है। अब कैसा एंगल आ रहा है आई डोंट नो, लेकिन ये तो बाद में पता चलेगा गाइस। और वेलकम बैक टू द चैनल गाइस, वेलकम बैक टू द न्यू फ्रेश वीडियो विद अ न्यू फ्रेश व्लॉग। सो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। तो ये शुरू करते हैं वीडियो को। और आज अपनी RS 200 निकाली है, क्योंकि अपनी RS 200 को थोड़ा सा बढ़िया सी राइड पे लेके चलना है। और बहुत टाइम बाद भाई देखो, मैंने सोचा कि कहना कि अपना इस वाले GoPro से भी वीडियो वगैरह शूट की जाए अपनी, और कैसा कैसा रिव्यू आता है ये वाली चीज़ें भी देखी जाए। तो मैं सोच रहा था बहुत टाइम से। अब बस अपने को क्या है कि भीड़ वगैरह जाम वगैरह ना मिले, बाकी तो सब। और मौसम बहुत सही हो रहा है इस टाइम, बिल्कुल ना तो ज़्यादा बारिश वाला मौसम है ना ही धूप वाला मौसम है। जो उसके बीच का जो मौसम होता है ना, बिल्कुल वैसा वाला मौसम हुआ है। और गर्मी नहीं है सबसे मेन, क्योंकि गर्मी एक तो बहुत ज़्यादा रहती है ना, तो ज़्यादा गर्मी के चक्कर में बस हिसाब ख़राब ही हो जाता है। पहले सही सी रोड पे निकाल लेते हैं, फिर वहीं करेंगे बातें। एक तो क्या है ना, भीड़ वगैरह बहुत ज़्यादा रहती है यार हर जगह। बड़ा ही चलाने में अनकंफर्टेबल होता है कि भैया अपनी बाइक उस तरीके से चल नहीं पाती जिस तरीके से चलानी चाहिए। इतनी ज़्यादा भीड़, और फिर ये मिनी मेट्रो ऑटो वाले, और जहाँ पे बस स्टैंड है ना, वहाँ तो कुछ ज़्यादा ही भीड़ रहती है यार। क्या बात है। दहाड़ देख रहे हो इसकी भाई, क्या ही खतरनाक दहाड़ है इसकी। अगर ये बाइक 2 सिलेंडर में अगर होती ना भाई, तबाही थी ये बाइक। मतलब फिर इस बाइक का कोई भी, मैं बोल सकता हूँ कि मतलब कोई भी इस बाइक का तोड़ नहीं है। मतलब 200 सीसी के सेगमेंट में, और बजाज अगर इसमें 2 सिलेंडर इंजन लेके आ जाता है भाई, ख़तरनाक हो जाने वाली है गाड़ी। ये देखो भाई, मतलब इसका सिंगल सिलेंडर इंजन होने के बाद ये वाली जो आवाज़ जो प्रोड्यूस करता है ना, ये ओए होए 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 होए, कमाल की आवाज़ आती है गाइस, बहुत ज़्यादा कमाल की आवाज़। और बाकी आप कमेंट करके बताइएगा अगर आपके पास RS 200 है, अगर आपके भी ऐसे ही साउंड है, या फिर एग्जॉस्ट साउंड, या फिर जो कि थर्ड पार्टी वाला जो एग्जॉस्ट होता है उसका साउंड, और इसके साउंड में दोनों में फ़र्क है ना, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वाला जो स्टॉक साउंड है एग्जॉस्ट का ये पसंद है, या फिर जो थर्ड पार्टी का जो एग्जॉस्ट साउंड है वो ज़्यादा पसंद है बाइक में लगने के बाद। तो दोनों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे को तो पर्सनली देखो यार, जो इसका स्टॉक वाला जो है ना, यही ज़्यादा मतलब बढ़िया लगता है। इसकी आवाज़ मतलब एक अलग ही तरीके की आवाज़ है, मतलब कि आप इस आवाज़ से बिल्कुल भी आप बोर नहीं हो सकते।
जब ये इसकी आवाज़ जो आती है ना, बिल्कुल नेचुरल आवाज़ जो आती है, वो बड़ी ही ख़तरनाक आवाज़ आती है। तो अभी खाली रोड मिलती है, वहाँ पे दिखाते हैं, भगा के दिखाता हूँ और आवाज़ सुनाता हूँ आपको। क्या बात है। चेक मारो गाइस। ये चेक मारो, क्या बात है। इस एग्जॉस्ट का जो साउंड है ना, क्या ही अलग है, क्या ही ख़तरनाक है यार। मतलब कोई भी मुकाबला नहीं है यार। अलग ही तरीके की आवाज़ को निकालता है ये। और बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये साउंड, कैसी लगी इसकी पावर। एक कुछ न्यू ट्राई किया गया है कि आमने सामने फेस टू फेस आप लोगों से बातचीत हो सके। तो ये भी एक नई चीज़ ट्राई करी है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बाकी वीडियो अच्छी लगी हो, व्लॉग पसंद आया हो, तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दीजिएगा गाइस। क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हो ना, आप एक लाइक करते हो तो भाई अलग सी मोटिवेशन मिलती है। और अपने भाई के चैनल को बहुत ज़्यादा आगे पहुंचा दो यार। अभी तो 5K सब्सक्राइबर हैं, तो जल्दी जल्दी यार 6K और 10K सब्सक्राइबर भी पूरे कर दो यार। जल्दी जल्दी करो, बस यही आपसे एक रिक्वेस्ट है। और बाकी चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक गाइस अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। बाय बाय एंड टेक केयर।